ये सिम्बा और डुगू, डुगू तू आओ। ये डुगू और वो लचक, लचक किधर है? ये लचक गई पानी में, ये गई। बाबड़ी लचक को तो ला। डुगू आगे है, लचक पीछे है और सिम्बा उसके पीछे। सबके मालिक है। ये डुगू की मालकिन, ये लचक का मालकिन, वो सिम्बा का मालिक हूँ। तो ये लचक है।